We'll be shortly beginning today's session, and we start with Kalidasa's Nandi verse in Avigyan Shakuntalam. It is in Shraddha meter, as you all know. The rhythm and tempo of Shraddha is different. I recite in a different way, maybe. या सृष्टि सृष्टुराद्या वहति विधिहुतम् या हविर्याच होत्री ये द्वे कालम् विधत्तः श्रुति विषय गुणा या स्थिता व्याप्य विश्वम् या माहु सर्वबीज प्रकृतिरिति यया प्राणिनः प्राणवन्तः प्रत्यक्षाभिः प्रपन्नस्तनुभिरवतु वस्ताभिरष्टाभिरीशः ताभिरष्टाभिरीशः वेदान्तेषु यमाहुरेकपुरुषं व्याप्यस्थितं रोदसी यस्मिन्नीश्वर इत्यनन्य विषय शब्दो यथार्थाक्षर अन्तर्यश्च मुमुक्षुभिर्नियमित प्राणादिभिर्म्राग्यते सस्थाणुस्थिर भक्ति योग सुलभो निःश्रेयसायास्तु वः एकैश्वर्यस्थितोऽपि प्रणत बहुफलो यः स्वयं कर्तिवासा कान्ता सम्मिश्र देहोऽप्यविषयमनसां यः परस्ताद्यतीनाम् अष्टाभिर्यस्य कृत्स्नं जगदपि तनुभिर्बिभ्रतो नाभिमानः सन्मार्गालोकनाय व्यपनयतु सवस् Good morning all. What a wonderful way to start the day. Thank you, sir, and thank you, Akluskar sir, for that request so that we could get to hear. We wouldn't have thought of it otherwise. Thank you for that. Without wasting time, we are starting. I just had a couple of announcements to make. Actually, I have sent a WhatsApp message to all of you yesterday, but in case those who haven't received it, for only for today, we are extending the time up till 6 o'clock in the evening because Jayashree ma'am is still with us and she has agreed to give some extra inputs to us, and we wouldn't like to miss out on that opportunity because tomorrow she will be leaving. So let's make the most of, you know, what we can get while she is here with us. So we will be extending the session till 6 o'clock, to which most of you have also agreed and sent your consent to me. The other thing is, today in the first session, we will not have discussion session. Okay, so throughout, Tripathiji will be taking us ahead so that he can cover the most of the things. I think that is also agreeable to all of us, right? So with that, we start with the session. Thank you, sir. Thank you very much. So yesterday what happened that I missed some important portions, particularly of Rasadhyaya, and of them it just occurred to me that I have omitted the mention of Hasya Rasa and its varieties. That actually is very important, the 8 varieties of Hasya: Smit, Hasit Smit, Ati Hasit, Atta Hasit, etc., and the 2 types Atmasth and Parastha, and Abhinav Gupta's exposition of the philosophy of Hasya Rasa. That occurred to me that I could take it later on, but even then, some 2 or 3 slides which had some important issues on Rasa theory that we missed. So I thought it that I will better concentrate, and main chuki bahut jaldbazi mein bhi karta hu, it's my way of doing things. Bahut hadbadi mein main kaam khatam, काम जो है दुश्मन की तरह लगता है, इसको निपटा के अलग करो, नक्की करो, और कुछ देखेंगे। भरत मुनि भी बहुत बढ़िया, फिर और
देखा जाएगा. तो लेकिन आई कुडंट डू जस्टिस दैट वे, सो आई थॉट इट बेटर दैट वी विल बी कॉशियस टुडे. एंड दिस चैप्टर्स बीइंग टेकन अप टुडे आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द स्टूडेंट्स ऑफ थिएटर एंड फॉर द स्टूडेंट्स और टीचर्स ऑफ संस्कृत लिटरेचर आल्सो. एंड इट विल हेल्प देम टू लर्न हाउ टू टीच संस्कृत ड्रामा. एक यहाँ गोले साहब कोई हुए, आई डोंट नो, परहैप्स प्रोफेसर अक्लूजकर माइट बी नोइंग. तो मराठी साहित्य परिषद के अध्यक्ष रहे, वो पूरा नाम मुझे याद नहीं है, लेकिन उन्होंने एक लेक्चर दिया था मराठी साहित्य परिषद की इनॉग्रेशन में, मुझे कहीं मिला तो मैंने उसका अनुवाद छापा था. मैं नाट्य में एक जर्नल निकालता था, उसके पहले ही अंक में मैंने उसका अनुवाद छापा था कि नाटक का अध्ययन कैसे हो, इस पर उन्होंने कुछ बोला था. तो उन्होंने बहुत थोड़ा उत्तेजित, उन्होंने उत्तेजित स्वर में कहा होगा ऐसा मुझे उससे पढ़ के लगा. उन्होंने कहा कि सरकार को एक कानून बना करके नाटकों की टीचिंग यूनिवर्सिटी कॉलेजेस में बंद करा देनी चाहिए, क्योंकि उन्होंने ठीक कहा, क्योंकि कालिदास भवभूति शेक्सपियर ने तो कभी सोचा ही ना होगा कि यूनिवर्सिटी में बीए के कोर्स में हमारे नाटक पढ़ाए जाएंगे, और वो किसी को पढ़ाता हुआ देख लेंगे तो वो सिर ठोकेंगे कि ये क्या हो रहा है, क्योंकि इसके लिए तो उन्होंने लिखा ही नहीं है स्क्रिप्ट फॉर परफॉर्मेंस. तो वो नाटक के साथ हम न्याय नहीं कर सकते हैं जब तक कि हम उसका जो रंगमंच है उसको ध्यान में ना रखें. जैसे हम शाकुंतल पढ़ा देते हैं, लेकिन अगर रंगमंच का संस्कार नहीं है तो आप जो पहला ही सीन है उसको नहीं समझ सकते कि क्या हो क्या रहा है, तो वो कालिदास क्या कर रहे हैं. उसको बहुत तेजी से दुष्यंत और मान लीजिए वो और एरो हाथ में नहीं दिए, लेकिन वो जो मैडम ने दिखाया उस तरह से चारी करते हुए सारथी और वो आते हैं और बहुत तेज स्पीड में है, 100 किलोमीटर की स्पीड से रथ दौड़ रहा है, हिरण आगे भाग रहा है, और दो लड़के चिल्लाते हुए सामने आके खड़े हो जाते हैं. ये तो सीन बनता है, लेकिन एक संवाद है, वो राजन आश्रम रघोयम न हंतव्यो न हंतव्य, इसके आगे वो कुछ नहीं कहते हैं. वो दुष्यंत जो है वो रुक जाता है. तो सीन तो कुछ दिखाना यह है कि वो लोग तो कुछ भी नहीं पहने हुए हैं, नंगी छाती खड़े हो गए और बाण छूटने वाला है, तो बाण छूट जाता तो मर ही जाते, क्योंकि मर भी चुके हैं ऋषि लोग, हिरण को बचाने अचाने में ऋषि लोग मर जाते थे. उनके लिए पूरा एनवायरनमेंट है उसको बचाने के लिए, वो जान दे रहे हैं. तो सीन उस तरह से फिर खड़ा होगा वहाँ, तो उसकी एक एक जो संवाद है उसको हम रंगमंच समझते हैं तो समझ में आएगा कि वो कालिदास क्या दिखाना चाह रहे हैं और कैसे थिएटर वहाँ बनेगा. मेरा ये तो फिर एक विषयांतर हो गया. तो ये गति प्रचार इज इन 12th चैप्टर. गति प्रचार इज द टाइटल ऑफ द चैप्टर एंड इट डील्स विद प्रवेश विधि, हाउ द कैरेक्टर्स विल द एक्टर्स विल स्टेज एंट्री और जेट गति वॉकिंग जोनल डिविजन्स इज ए वेरी इंपॉर्टेंट. सो अनलेस वी कीप इन व्यू हाउ during the performance the stage will be divided into a kind of imaginary zones, unless we understand that we won't be able to understand the structure of the play as well as its performance also. See, the zonal divisions is called kaksha vibhaga. It is dividing the stage into imaginary locales, kakshas, and sitting arrangements, different types of asanas, this also this step. So it deals with many other things which are required for performance. इसलिए इन्होंने आंगिक के तुरंत बाद इसको रखा है. तो आंगिक इसके बिना, इसको समझे बिना नहीं कर सकेंगे कि एंट्री वो भी आंगिक का ही पार्ट है, कैसे चल के आना है, और वॉकिंग कौन सा पात्र कैसे चलना है. इसलिए मैंने मैडम से फिर रिक्वेस्ट किया कि वो अलग अलग पात्रों की गति केवल, और बूढ़े आदमी की गति है, कांचपी की गति है, राजा की गति, विदूषक की गति है, सब अलग अलग इन्होंने बहुत सारे पात्रों की गति कैसे होगी, किसकी चूर्ण पथ से होगी, किसकी त्वरिता गति होगी, और चारी उसमें किस तरह की होगी, ये सब इन्होंने उसमें बताया है. तो मैंने रफ आउटलाइन दी. अभिनव गुप्त कहते हैं कि जितना जो कुछ है सब चित्तवृत्ति में पहले रहता है, चारी मंडल आदि, और उससे गतिवियोग पहले वो अपने भीतर पूरा कॉन्सेप्शन करेगा, क्लियर जो कुछ करना है, और उसमें भी सबसे पहले किस तरह से चल के मुझे आना है,
यह निर्धारित करेगा। तो देह सन्निवेश सन्निवेश मेरा कैसा होगा चलते समय गति और स्थिति में, उसका विनियोग प्रकट करना चाहता हुआ अभिनेता जो है वह, चूँकि चारी मंडल पूरा मूलतः चित्तवृत्ति के रूप में भीतर रहता है, इसलिए उसके अनुसार फिर गतियाँ कैसे होंगी ये यहाँ बताते हैं। समथिंग लाइक दैट अभिनव गुप्ता पॉइंट्स आउट। तो शुरू में कहते हैं ध्रुवायाम संप्रयुक्तायाम पटे चैवापकर्षिते। ध्रुवाएँ तो गाती ही गाई जाती रहेंगी, पूर्व रंग हो चुका है बिफोर द परफॉर्मेंस ऑफ द प्ले, बिफोर द परफॉर्मेंस ऑफ ए प्ले द प्रिलिमिनरीज हैव ऑलरेडी स्टार्टेड एंड दे आर एट द क्लोज, पूर्व रंग समाप्त हो रहा है तो ध्रुवा उसके अंत में गाई जा रही है। और ध्रुवा के समाप्त होते ही चूंकि ध्रुवा के कुछ पूर्व रंग के कुछ अंग अंतर्जवनिक होते हैं कुछ बहिर्जवनिक होते हैं, तो जो भी जवनिका लाई गई थी वो भी वापस उसको लेकर के चले गए हैं, उसको लाने ले जाने के लिए जो पात्र नियुक्त हैं वो। सो द पट हैज आल द पट आल्सो हैज बीन कैरिड असाइड, द जवनिका पट इज जवनिका और दैट मूवेबल कर्टेन कार्य प्रवेश पात्राणाम नानार्थ रस संभव। देन डिफरेंट टाइप्स ऑफ कैरेक्टर शुड बी मेड टू स्ट्रेच देयर एंट्री विच विल बी रिलेटेड टू डाइवर्स टाइप्स ऑफ रसाज। ओके, तो एनी कैरेक्टर स्टेजिंग इज एंट्री वुड एंटर द स्टेज एंड स्टैंड इन वैष्णव स्थान एज द प्ले बिगिंस। देर मे बी सम कैरेक्टर्स हु मे बी अडॉप्टिंग आलीड प्रत्यालीड एंड अदर स्थान काज, बट इन द बिगिनिंग द फर्स्ट कैरेक्टर हु वुड एंटर वुड कम एंड स्टेज वुड एंटर द रंग शीर्षा एंड स्टैंड इन वैष्णव स्थान। सो द कैरेक्टर में अभी उत्तम टाइप और मध्यम टाइप, ठीक है, पहले एक्ट के शुरू में मध्यम टाइप का अधिक से अधिक होगा, नहीं तो उत्तम दी हाईएस्ट कैटेगरी ऑफ कैरेक्टर ही और शी वुड एंटर। वैष्णव स्थान में जैसा रहता है और समुन्नतम स्वम चैव चतुरस्रम उरस तथा, उरस जो चेष्ट है वो समुन्नत रहेगा जो कि स्थानक में रहता है और समान रहेगा, और चतुरस्र इवन रहेगा, बाहु और शीर्ष प्रसन्न रहेंगे और बहुत उत्क्षिप्त नहीं होंगे। दिस इज इन फिफ्थ ग्रीवा प्रवेश कर्तव्य मयूरांचित मस्तक, ग्रीवा प्रवेश से मयूर की तरह अंचन करना चाहिए जो दिखाया गया यहाँ मयूर का जो ग्रीवा से करते हैं, ठीक है। कर्णादष्टांगुलस्थे तो बाहु शीर्षे प्रसारयेत, कान से आठ अंगुल की एट द डिस्टेंस ऑफ एट अंगुलास ही शुड एक्सटेंड हिज बाहु एंड शीर्ष। उरश्चापि चिबुकम चतुरंगुल संस्थितम, उरस एंड चिबुका दे शुड स्टैंड एट द डिस्टेंस ऑफ फोर अंगुलास एंड हस्तौ चैव कर्तव्यौ कटि नाभि तटस्थितौ, दोनों हाथ क्रमशः कटि और नाभि तट नाभि के पास रहेंगे, एक हाथ नाभि के पास एक कटि पर हिप पर। तो कौन सा हाथ कहाँ रहेगा, दक्षिणो नाभि संस्थस्तु, द लेफ्ट वन वुड बी ऑन नाभि एंड दी सॉरी द राइट वन ऑन दी नाभि एंड दी लेफ्ट वन ऑन कटितट। ओके, नाट्यशास्त्र वी हैव टू बी केयरफुल व्हेन दीज वर्ड्स आर बीइंग यूज्ड, सो आई थिंक हियर द राइट द दक्षिण मीन्स द राइट हैंड ऑफ द अभिनेता। ओके, अदरवाइज एट मेनी प्लेसेज वेन ही यूजेज द वर्ड सव्य, सव्य नॉर्मली वुड मीन लेफ्ट, बट इट सीम्स टू मी दैट इट इज द राइट हैंड ऑफ द अभिनेता बिकॉज इट इज मिरर लाइक थिंग, सो इट इज फ्रॉम ऑडियंस पॉइंट ऑफ व्यू द ऑडियंसेज राइट साइड राइट वुड बी द लेफ्ट ऑफ अभिनेता एंड ऑडियंसेज लेफ्ट वुड बी द राइट, सो समटाइम्स इन द व्हेन दे डिस्क्राइब द गेट्स एंड अदर थिंग्स, so sabya apasabya and sabya and dakshina these words appear to be in opposite connotations as it appears to me, I will again have to check, but kyunki hum jaise darpan mein dekhte hain to hum daina haath uthayenge to jo darpan hai uska to baaya uthega, theek hai na, to audience dekh rahi hai
उसके सामने जो अभिनेता है तो किसका दाहिना हाथ, किसके दाहिने हाथ की तरफ, मेरे ख्याल में ऑडियंस के दाहिने हाथ की तरफ वो बता रहा है, तो अभिनेता का लेफ्ट होगा, कई जगह तभी अर्थ लगता है। बट दैट वी हैव टू, क्योंकि उन लोगों को तो मालूम था दे वेर एडेप्ट इन द सिस्टम, तो वहाँ एक्सप्लेन नहीं करते हैं कहीं भी नटशास में, लेकिन मुझे ऐसा कुछ जहाँ स्थानों पर जहाँ लगता है वहाँ मैं कोशिश करूँगा। लेकिन हियर इट इज़ नो डाउट इट इज़ क्लियर बिकॉज इट इज़ फॉर दी पात्र हु हैज एंटर्ड। पाद्योर अंतरम कार्यम दो तालो अर्धमेव च, ढाई ताल वन एंड हाफ ताल की दूरी पर दोनों पैर होना चाहिए जो स्थानक में रहता ही है। पादोक्षेपस्तु कर्तव्य सब प्रमाण विनिर्मित, जितना अपने प्रमाण से पैर ऊपर उठाता है, एज पर हिज हाइट ही वुड रेज हिज फीट। तो इसलिए नॉर्मली जैसा हम चलते हैं वैसा तो गति नहीं होगी, और जो घुटना ऊपर तक आता है उस तरह से ऊपर उठा करके गति करता है। पहली बार ही जब एट द फर्स्ट एंट्री ऑफ द फर्स्ट कैरेक्टर ही वुड एडॉप्ट दिस काइंड ऑफ गति। देन इट इज 12 टू सॉरी कुछ मैंने छोड़ दिया है शायद, लेकिन ये इज टॉकिंग ऑफ द लया और टेम्पो ऑफ द गति। सो अभिनव गुप्ता हियर सेज दैट एज पर हिज सत्वा ही वुड अडॉप्ट द थ्री लयास, द्रुत मध्य एंड विलंबित। The different types of tempos are described for the gati of different types of characters. The uttama type of character should not adopt drut gati or very fast walking. Dhairyopanna gati ruttamanam. This would come. ये तो आगे है. The uttam types of characters would walk with a kind of patience, not too fast. बट देन सत्वलेन लयम लयत्रयम प्रयोज्यम एज पर दी सात्विका स्थिति दी चित्तवृत्ति दी थ्री टेम्पल्स वुड बी अडॉप्टेड सत्वम चित्तवृत्ति तेन संग्रामा दौ उत्तमस्यापि द्रुतम वेन इट इज दी एपिसोड ऑफ एनी वार देन उत्तम कैरेक्टर फॉर दी उत्तम कैरेक्टर इट सेल्फ देर विल बी फास्ट गति द्रुता गति वुड बी देयर शोकादो अधमस्यापि विलंबितम एंड अधम टाइप्स ऑफ कैरेक्टर्स आर सपोज टू वॉक रैपिडली इन द्रुत गति बट इफ द प्रसंग इज ऑफ शोक शोक का प्रसंग यदि है द एपिसोड बीइंग परफॉर्म रिलेट्स टू सम डिजास्टर और समथिंग विच मेक्स अनहैप्पी हैज हैपेंड देन इवन द लो टाइप लो वेराइटी ऑफ कैरेक्टर्स वुड वॉक with vilambita gati. So these gatis are now described for these three hierarchical levels of characters. Dhairyopanna gati ruttamana for the uttama type of characters, the upper class characters, they will have dhairyopanna gati, walking with patience, not fast, slow speed. मध्यागतिर मध्यम सम्मतानम फॉर द मिडिल टाइप ऑफ कैरेक्टर्स मध्यागति वुड बी देयर एंड द्रुतागतिश्च प्रचुराधमानम फॉर अधम टाइप ऑफ कैरेक्टर्स द्रुतागति वुड बी देयर देन लय या अभिनव गुप्ताज कमेंट कम्स ऑन दिस लयत्रयम सत्वशेन योज्यम दीज थ्री टाइप्स ऑफ लया शुड बी अडॉप्टेड एज पर सत्व सत्व चित्तवृत्ति एंड विच वेन एवर यू आर परफॉर्मिंग यू imagine that role and then try to enter in that role so in that concentration so that concentrated state of mind is sattva and that would determine the gati and the tempo eshevat vigyaya kala taal laye vidhi the word kala comes in 6 or 7 connotations in natyashastra and here I as a time unit it means 1.6 minutes or something and taal is a distance as we have seen so this would be the method for kala and taal kala taal and lay also otherwise kala is a unit in playing any instrument also
Taal is also a unit in playing Avanadha Vadyas. And laya is tempo that is adopted in instrumental music as well and in walking and vachik speech also. So I am not clear what exactly he means, but for kala, taal and laya, this method will be that both these, all the three would be adopted as per the sattva, kala, taal and laya. Okay. Punah gati pracharasya prayogam shruta anagha. O Anaghas, O Munis, O Nishpap, pious sages. I think there is some typing mistake here in Shanuta. Shvi Shakar with Talavishavidri. Okay. So again, you listen to the Prayoga of Gati Prachara. Okay. Then, I think Gati Prachara will be explained by madam today. So rest of this portion I will omit. How different characters will walk, and in natural walking Janu and Kati will be on the same level. So the foot is raised and the Janu, that is Ghutna, comes up to the level of Kati. That is what I understand. But in Yuddhacharis, Janu comes higher, it comes up to the level of chest. This is 1215. Then I will, I am leaving it to madam. Okay. This is very important. So, how meticulous they are. So, the method of walking, gatis, would change as per the stage specifications, as per the theater, as per the size and shape of the theater. So in Vikrasht Madhya, the Bharata means actor. Tarange Vikrashte Bharte na Karyo Gata Gatahi Pada Gati Prachara. Pada Gati would be a rectangular type in Vikrasht Madhya, and Trishtas Trikone, triangular type. So because the stage is in the triangular shape, so he walks that way. But in Vikrasht Madhya, he can walk this and then this way. So Panchpadi is done after Puru Ranga. So five steps this way, then five steps this way, and five steps like this. But in Trishra, it will be like this. So rectangular walking would be there. And in Chaturashtra, it's some Chaturashtra. So this will be the method. Okay. Then the distance between the feet in walking. So for Devtidhanav Yakshas, it will be four talas. For the gods, it will be different, and it will be Madhyamagati. And those who are arrogant type of characters, they would have different types of gatis, and some of it will be taken up in the last session today. So I will omit these gatis, and because we have to. There are different types of gatis. One who is feverish, jorarth, one who is kshudarth, very hungry, and tapashant, who is tired, very much tired by penance or other things, and one who is afraid, and vismita character, who is wonderstruck. And Avhit, who is doing Akar Gopan, who is trying to conceal himself, and one who is very curious. So different types of gatis would be for these characters. And in Shangar Ras, and in walking at ease, and even in Shoka, in sorrow, Sthitalaya gati would be there. The lay would be very slow, and Kala would also be differing for these sequences. And for the character in who is having some anxiety, Chatushkala Gati. So the Kala is here, distance. Yes. Then I have to
search for the reference, because tala maybe 9 inches something, and kala is a unit of distance. How much it is, I do not kala remember. Kala is a unit of rhythmic pattern, sir. Yeah. Rhythm. Okay. So okay. And what is kala then? You. Acha. Okay. So the rhythm, like, it still consists. We still use it. Kala laya. Kala is when one unit can be. Maybe little bit I can explain. Okay. Okay. So I will leave it to you. Okay. Then this is a very important concept, so I will take it up because it is related to Sanskrit drama also. So one of the concept of love is two types of kamita, kamna or desire, you can say. It is prachanna kamit or swasth kamit. So you can translate roughly healthy desire, and it is something being concealed, gopan, chipa karke kiya jane wala prem hai. It is love making also, you can say. So the kamit or love making, which is nothing to conceal about, usme chipane ka nahi hai, wo to swasth kamit hoga. Okay. And the kamit or love making or desire, which you don't want it to be known, usko chipana chahta hai lekin karta hai, wo prachanna kamit hai. To ye bahut aata hai, kyunki sanskrit drama mein to prachanna kamit bahut hota hi hai. Kalidas ke teenon natak prachanna kamit hai, bhavuti mein nahi hai. Bhavuti strikes altogether a different note in Sanskrit theater. उनके तीनों ही नाटकों में प्रच्छन्न कामित नहीं है. नहीं तो संस्कृत नाटक में इसके बिना कुछ होता ही नहीं. लुका छिपी का प्रेम जो है सब वही है. तो लेकिन ये अब कालिदास तो उसको बहुत ऊंचाई पर ले जाते हैं, बहुत साइकोलॉजिकल इंट्रिकेसीज के साथ में, बहुत उसके कई लेयर्स वो. लेकिन भरत मुनि उसके सारे क्ल्यूज देते हैं. तो एक तो प्रच्छन्न कामित की गति कैसे होगी, ये उन्होंने बताया है. वो पूरा अभिनय है जो अग्निमित्र मान लीजिए जा रहा है, रत्नावली में उदयन जा रहा है. सो ऑल दीज ग्रेट हीरोज हु आर आफ्टर सम वूमन एंड हु मे बी ए वेरी वेरी यंग लेडी, दे आर ऑफ मेच्योर एज. दिस इज सो ए हीरो of very noble family, he may be a Dhirodatta Kshatri Nayaka, but he is falling in love with a very young lady, and he is having other queens also who are objecting, so there is a kind of tussle. इसी पे पूरा नाटक भी कई बार चलता है, खासतौर से जो नाटिका का थिएटर है उसमें ये है. तो इसमें गति बार बार उसकी होगी कि वो गार्डन में जाता है, रत्नावली में जाता है, अग्निमित्र मालिका अग्निमित्रम में जाता है. तो प्रच्छन्न कामित में गति किस प्रकार से होगी, विसर्जित जना अपने परिजनों को विसर्जित करता है. ही आस्क देम टू गो अवे, ठीक है हम अपना जा रहे हैं, अब आप लोग जाइए. दास दासियों को विदूषक साथ में रहता है, या दूती एक कोई लेडी जो उसकी विश्वस्त है. निर्वाण दीपो, यदि इफ इट इज इवनिंग टाइम ही विल नॉट बी अकम्पनीड बाई दीपिकाज ऑल्सो, नात्यर्थम भूषणेश विभूषित, विल नॉट बी टू मच ऑर्नामेंटेड, will not be wearing his ornaments. Normally the king would wear, besides the mukut, kirit, so many types of haras and angad and keyur also, but he will take them out. तो दो जगह राजा अपने सब उतार देता है. तो आश्रम में प्रवेश करता है तो वहाँ दुष्यंत कहता है कि ये सब ले जाओ, आश्रम में जा रहे हैं, या प्रेमिका से मिलने जाना है तो वहाँ भी उतार ही देगा, क्योंकि अंधेरा है उसमें ये चमकेंगे तो दिखाई देगा, ये भी है. अच्छा, इन्होंने नायिकाएं बताई हैं, वासक सज्जा खंडिता कल्याण तरिता, नायक इस तरह से क्यों नहीं बताए, तो अभिसारक नाटक अभिसारक नायक कह देते. लेकिन पुरुष जो जो दीदी एक जो बेल शोविनिज्म से देखा जाता है पूरा, तो उसमें स्त्री तो आएगी अभिसारिका बन करके, वही खंडिता होगी, वही विप्लब्धा होगी. लेकिन विप्लब्ध खंडित और अभिसारक क्यों नहीं होंगे, वो भी तो होते हैं, लेकिन वो नहीं होंगे. वो क्यों ऐसी हालत में अपने आप को, वो तो धीर
धीरोद्धार धीर ललित धीर शांत धीरोदत्त होंगे, वहां तो सब जगह धीर धीर रहेगा और उदात ललित रहेंगे वो, ये सब होंगी खंडिताएं विप्रलब्धाएं। लेकिन यहाँ तो अभिसारक ही है वो एक तरह से, अगर अभिसारिका का पुल्लिंग बनाए बनाए जो कि होता नहीं है, पुल्लिंग उसका प्रयोग होता ही नहीं है, लेकिन अभिसरण तो कर ही रहा है, और भरत मुनि तो बता ही रहे हैं कि जा रहा है उसी तरह से चिपकर के मिलने जा रहा है, जैसे कि अभिसारिका के बहुत सुंदर वर्णन मिलते हैं और कैसी डेयरिंग लेडीज वो हुआ करती थी जो अंधेरे में जा रही हैं, बहुत सुंदर उनके वर्णन मिलते हैं। एनीवे सो इस तरह से वो दीपक बुझा करके विदाउट एनी ऑर्नामेंट्स वुड वॉक, वेला सदृश वस्त्रश्च, जैसी वेला है उसके सदृश पहनावा उसका होना चाहिए, अगर डस्क इफ इट इज इवनिंग और डस्क ही वुड बी अटायरिंग, उस बहुत ज़्यादा चमकीले सफ़ेद कपड़े नहीं होंगे इत्यादि। और अभिसारिकाओं के तो बहुत वर्णन इस तरह के मिलते हैं कि चांदनी है तो सफ़ेद वस्त्र इस तरह का, उस तरह का शेड है कि वो चांदनी में अलग नहीं नज़र ही नहीं आ रही है, तो खुद ही इतनी गोरी है तो चांदी के ही गहने भी पहन लेगी, सब वो सफ़ेद वो डाल लेगी, तो चांदनी अगर पूर्णिमा की रात है तो नहीं बिल्कुल नहीं दिखाई देगी, अगर अमावस्या की रात है तो फिर वो काला कंचुक पहन लेगी। इस तरह के सारे ट्रिक्स हैं उसमें, सब कभी समय है क्या एक्चुअली होता था, वी डोंट एक्चुअली नो, अभिसरण होता होगा बट वी डोंट एक्चुअली। सो ये तो कविता है, लेकिन नाटक में भी और एक एक हद तक रियलिटी भी है। सो ही गोज देयर, सुब्रजेत पच्छन्न कामस्तु पादे निःशब्द मंद गई, निःशब्द और मंद पादों से विदाउट मेकिंग एनी साउंड एंड वेरी स्लोली ही वुड वॉक। एंड प्रच्छन्न कामी जो है, जो लुका छिपी से प्रेम करता है, वन हु इज मेकिंग लव इन दिस वे डजंट वांट टू मेक इट ओपन, तो शब्द शंकी उत्सुकश्च, एक एक आहट पे वो शंकित होता है, थोड़ी सी भी आवाज आने से वो घबराता है। सो ही इज एप्रीहेंसिव ऑफ एनी साउंड, अवलोकन तत्पर है, इधर उधर देखता है कहीं से कोई देख तो नहीं रहा है, वेपमान शरीरश्च, बहुत खराब हालत है, कांप भी रहा है, रानियों के सामने कांपते थे। अच्छा, कालिदास के तीनों ही नाटक गिड़गिड़ा करके पैर पड़ते हैं, अब गलती हो गई अब तो नहीं, और स्त्री रानी पैर नहीं कभी पड़ती है मेरे ख्याल में, जो देवी है विक्रम रशियम में भी जब वो ये प्रसादन व्रत करती है, वो पूजा करती है, तब भी शायद प्रणिपात वहाँ नहीं है, मैं फिर चेक करूँगा, लेकिन नॉर्मली पुरुष जो है वो पुरुष के पैर, पति के पैर पत्नी नहीं पड़ती, ये ट्रेडिशन ही है। और चूंकि ये लोग अपराध करते थे और खूब गुलछर्रे उड़ाते थे और ये सब प्रच्छन्न कामित करते थे और फिर डरते भी थे, क्योंकि रानी बड़ी प्रतापी होती थी, वो काशी नरेश की लड़की है, ये जो ये वसुमती है, वो काशी कितना बड़ा हो रहा होगा, क्यों उन्होंने शादी की होगी इसके साथ में, हस्तिनापुर का राजा है तो उन्होंने शादी कर दी, तो वो तो बड़ी पावरफुल लेडी रही होगी और बहुत सारा पॉलिटिक्स भी उनसे चलता था वहाँ से, तो राजा इनसे घबराता है। और अदरवाइज जो ये शिल्प का, ये इरावती तो शिल्पकारी का है, वो शिवाज डांस यूज जो दूसरी रानी है उसका तो बहुत डिटेल में डिस्क्रिप्शन नाट्यशास्त्र में, जब हरम वो बताते हैं, अंतपुर वगैरह बताते हैं, और ये कामसूत्र में अंतपुर का बहुत लंबा वर्णन है। तो शिल्पकारिकाएँ थी, उनमें से कोई जो बहुत पसंद आ जाती है उसको फिर रानी बना लेते हैं, उसका स्टेटस लो है, लेकिन राजा उससे भी बहुत घबराता है, जैसे केकई से दशरथ बहुत घबराते थे, तो वो पावरफुल भी थी केकई बहुत अदरवाइज, तो खैर तो इस तरह से डरता हुआ शंकित होता हुआ और स्ट्रेगरिंग प्रस्खलन मुँह बार बार लड़खड़ाता हुआ वो चलता है। तो गति बताई है, ये बहुत थिएट्रिकल है और ये दिखाना पड़ता है, तो आप इसकी कल्पना कर सकते हैं संस्कृत थिएटर करते समय, क्योंकि फिर वहाँ डायरेक्शंस नहीं आएंगे, अगर अग्निमित्र जा रहा है तो तथा प्रविशति एकदम से हो जाएगा, लेकिन जो अभिनेता है जो परफॉर्मर्स हैं उनको तो मालूम है कि ये प्रच्छन्न कामित है तो हमको कैसे जाना है, इसमें भले ही 15-20 मिनट भी लगा सकते हैं, वहाँ नाटक में तो एक डायरेक्शन के बाद में तथा प्रविशति आ जाता है कि वो प्रवेश, इसलिए इसको समझना चाहिए। लेकिन इसका जो एक तरह से पूरा एस्थेटिक्स है जो कि कालिदास बहुत साइकोलॉजिकली प्रस्तुत करते हैं, उसको बहुत हाइट्स पर वो ले जाते हैं कि क्यों ये होता है। एक तो सोशल जो नॉर्म्स हैं ये नॉर्मल नहीं है, ठीक है,
धर्मशास्त्र के अनुसार तो अभिमत भी नहीं है, ऐसा क्यों करना चाहिए, लेकिन भरत मुनि के लिए 22वें अध्याय में आएगा, वहाँ शायद मैं भूल जाऊँ इसलिए मैंने यहाँ नोट किया है। वो सिग्निफिकेंट लाइंस हैं जो कि पूरे संस्कृत थिएटर के लिए भी बहुत इम्पॉर्टेंट हैं। तो बहुमानेन देवी नाम वल्लभानाम भये न च प्रच्छन्न कामितम राज्ञा कार्यम परिजनम प्रति, देवियों के प्रति बहुमान होता है। अब देखिए क्या तो शब्दावली है, उनसे प्रेम नहीं हो सकता है, उनके प्रति इज्जत सम्मान बहुत ज़्यादा है, बड़ी रानी है, जो जिसको देवी कहा जाता है वो सबसे बड़ी रानी है, तो उससे प्रेम नहीं, तो उसके लिए सम्मान बहुत ज़्यादा है, एन आवफुल रेस्पेक्ट। वल्लभा, अच्छा जो दूसरी रानियाँ हैं, तीन चार रानियाँ हैं मान लीजिए, दुष्यंत के तो शायद बसुमती ही है, लेकिन इसके दो हैं कम से कम अग्निमित्र के, तो जो चहेती है उससे डरता है, जो पटरानी है उसके प्रति बहुत ज़्यादा इज्जत है, तो बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट है उसमें प्रेम नहीं हो सकता, थोड़ा डर है उसमें भी प्रेम नहीं होगा, प्रेम की खोज करता है बेचारा, प्रेम चाह रहा है। प्रच्छन्न कामितम राज्ञा कार्यम परिजनम पर, तो किससे प्रेम करता है कि जो परिजन है, दासियों पर उसका मन आ जाता है, कोई सुंदर दासी है तो उस पर हो सकता है, हालांकि उससे नाटक कई बार दूसरे डायमेंशंस लेता है। तो प्रच्छन्न कामित इस तरह से हो सकता है, यहाँ तक कि भास में भी है, भास का तो कितना अनन्य प्रेम है, वासुदत्ता और उदयन में जैसा प्रेम था वैसा तो अद्भुत है, कम मिलता है, उसका विवाह इतनी सुंदर लड़की से करा दिया गया, वासुदत्ता को बता दिया गया कि वो मर चुकी है, किसी तरह समझा बुझा के शादी जबरदस्ती कराई गई, और वो कहता है कि हो सकता है पद्मावती बहुमता मम यद्यपि रूपशील माधुर्य वासवदत्ता बद्धम न तो तावन में मनोहरती, मेरा तो मन वासवदत्ता में जो लग गया था तो लगा है, ये से बहुत ज़्यादा सुंदर है, सुशील बहुत ज़्यादा, शील इसका बहुत सब कुछ है, लेकिन नहीं इसकी तरफ झुकता है मन मेरा, वही मेरे तो मन में बसी हुई है। लेकिन उदयन भी कभी कभी ताका झांकी दासियों में कर लेते थे, इसलिए जो बहुत बढ़िया उसमें ये ड्रीम सीन है, उसमें वो उदयन पूछते हैं कि किम विरचिकाम स्मरसी, वो नाराज क्यों हो, क्या तुम्हें विरचिका की याद तो नहीं आ गई, तो वासुदत्ता वो चिड़ के कहती है यही एक तो सपना देख रहे हो, ओ मैं मर गई हूँ मेरा सपना देख रहे हो, उसमें भी तुम्हें विरचिका याद आ गई, उसमें वो कितना अद्भुत दृश्य उसमें वो रचते हैं। ये पुरुष की प्रवृत्ति ही है, उदयन तो सचमुच में बहुत चाहते थे वासुदत्ता को, लेकिन कोई सुंदर दासी है तो आंखें तो उस पर चली जाती थी, इसलिए वो कभी थोड़ा बहुत वासुदत्ता ने उनको टांट किया होगा तो वो भास उसमें वहाँ लाते हैं। लेकिन ये कालिदास उसको दूसरी एंगल से देखते हैं, उसे मालविकाग्निमित्रम में मालविका पर उसकी नजर किस तरह से पड़ती है। तो भरत मुनि कहते हैं कि यद्यप्यस्ति नरेंद्राणाम काम तंत्र मने कथा, नरेंद्रों के लिए फॉर किंग्स there are various ways to express their desires, there is a profuse availability, लोग उत्सुक हैं उनके लिए महिलाएं उपलब्ध कराने के लिए, ठीक है कोई कमी उनको नहीं है, रानियों के अलावा भी चाहें तो कितनी ही महिलाएं उनको मिल ही सकती हैं। यद्यपि नरेंद्राणाम कामतंत्र मने कदा प्रच्छन्न कामितम यत्तु तद्वै रतिकरम भवेत, ये उसमें है, लेकिन प्रेम उसमें नहीं मिलता क्योंकि उसमें कोई दुर्लभ नहीं है, जो सुलभ है उसमें नहीं, जहाँ बहुत आदर इज्जत मान सम्मान है उसमें स्त्री पुरुष का प्रेम नहीं हो सकता, जहाँ डर है वहाँ नहीं हो सकता, जहाँ बहुत सुलभता से स्त्रियाँ सुलभ करा दी गई है वहाँ प्रेम नहीं हो सकता। तो प्रच्छन्न कामितम यत्तु तद्वै रतिकरम भवेत् यद् वामाभिनिवेशित निवेशित्वं यतश्च विनिवार्यते, जिसकी तरफ मन झुका हुआ है और जिससे मना किया जा रहा है, दुर्लभत्वम चयन नार्या सा कामस्य परारति, और जो बहुत दुर्लभ है उस पर काम और उस पर रति की पराकाष्ठा पहुंचती है, जितना ही अनएक्सेसिबिलिटी होती है उतना ही अट्रैक्शन उसकी तरफ ज्यादा होता है, जितना ही सुलभ स्त्री के लिए पुरुष और पुरुष के लिए स्त्री होती जाती है उतना ही प्रेम समाप्त सा वहाँ होता है। एक ये है एंगल है, ये हो सकता है कि सब जगह सही नहीं हो, लेकिन संस्कृत नाटक में ये है, तो ये जो दुर्लभता की पराकाष्ठा ही प्रेम की
ये जो उत्सुकता है उसको पाने की जो ललक है उसको पराकाष्ठा पर पहुंचाती, क्योंकि शकुंतला दुर्लभ है दुष्यंत के लिए, वही सोचता रह जाता है कि मेरे लिए ये सुलभ होगी या नहीं। मालविका परम दुर्लभ होती चली जा रही है, उसको कितना प्रयास किया जा रहा है उस अग्निमित्र से अलग करने के लिए, तो उतना ही व्याकुल होकर के उसको सर्च करता है। तो कालिदास इसको फिर वो जो ए मैन सर्च फॉर ए विमन फॉर हिम, इस रूप में शकुंतला का की जो इमेज वो गढ़ते हैं वहाँ उस रूप में है। तो इसके सारे क्ल्यूज जो है और उससे जो थिएटर बनता है वो भरत मुनि कालिदास और नटशास्त्र में बहुत ज़्यादा कोरिलेशंस हैं। यहाँ तक कि विक्रम ऋषि में जो पूरा सीन है वो तो इन्होंने शायद 25वें या चित्राभिनय में कहीं बताया है कि कोई अप्सरा अगर आती है तो कैसे वो आती है, पीछे से आकर के वो आँख मूंद लेती है, पत्र फेंक देती है, ये सब नाटशास्त्र में कालिदास वही कर बहुत सुंदर सीन उससे खड़ा करते हैं। उर्वशी जो आती है तो कालिदास के सामने तो पूरा नाट्यशास्त्र रहा ही होगा, भास के सामने था नहीं, ये वाला नाट्यशास्त्र ये नहीं कह सकते। मैंने उसमें लिखा है कि एक और नाट्यशास्त्र कोई था जो भास के सामने रहा होगा, लेकिन और भी नाट्यशास्त्र यदि है तो कोरिलेशन तो होते ही हैं, शास्त्र तो सिद्धांत तो बहुत सारे वही रहेंगे। इसलिए प्रच्छन्न कामिक का जो कॉन्सेप्ट है और क्यों ये आता है, ये तो मॉडर्न लिटरेचर में भी मिलेगा आपको, मॉडर्न थिएटर में भी हो सकता है, इसके बिना तो साहित्य चलता ही नहीं है, और जो धर्मशास्त्र के लोग हैं वो इसीलिए साहित्य कविता इन सब की निंदा करते हैं कि ये लोग यही सब करते हैं इत्यादि। बहरहाल ये असुरों की गति बताई गई है और विभत्स अभिनय में कैसी गति होगी, एल का क्रीड़ित पाद होगा, कौन से चारियां कौन से पाद जो बताए गए हैं जो हम देख चुके हैं दो दिन अभिनय में, करुण रस में गति बताई गई है, शिवरिंग इन विंटर उसमें कैसी गति होगी, सुंदर वर्णन इसमें है लेकिन मैं इसको नहीं ले रहा हूँ, और विभिन्न रसों में कैसी गतियाँ होंगी, तपस्वियों की गति कैसे होगी ये बताया है, और ये बहुत इसमें प्रसंग है अगर जो थिएटर करने वाले यहाँ कोई हैं उनके लिए, और संस्कृत नाटक जो पढ़ाते हैं उनके लिए भी ये है। शाकुंतल में बहुत बहुत तेज स्पीड में रथ पर सवार दुष्यंत और मातली उसका सारथी और दुष्यंत प्रवेश करते हैं, घोड़े हैं उसमें चार घोड़े जुते हुए हैं, बहुत तेजी से रथ भाग रहा है, तो एक्चुअल रथ तो दिखाया नहीं जाएगा ठीक है ना, सचमुच के घोड़े दिखाए जाएंगे, आपको जानता राजा करना हो तो बात अलग है, उसमें तो फिर सब दिखा दिया जा सकेगा, उसमें तो हजारों लोगों की युद्ध भी दिखा देंगे, वो एक अलग तरह का थिएटर है, लेकिन वो ये थिएटर नहीं है, ये तो 32x16 का केवल वो है ज़्यादा से ज़्यादा, नहीं तो 32x8 का रंगमंच है, इस पर ना घोड़ा आ सकता है ना, लेकिन सब कुछ दिखाया जाएगा, वही एक एक्टर एरो भी बनेगा, वही एक एक्टर धनुष भी बनेगा, वही एक एक्टर जो है वह हिरण भी बन सकता है, वही मरेगा और वही फिर जीकर उठेगा, इसमें उसी से सब होगा, लेकिन ज़्यादा अच्छी तरह से होगा, क्योंकि सचमुच का घोड़ा ले आएंगे तो तमाम परेशानियाँ हो जाएगी, या फिर वो कागज का पेपर मैशी का बना करके लाएंगे वो भी हास्यास्पद होगा। हालांकि नाटशास्त्र में उसके लिए भी पूरे प्रावधान है, वो कहते हैं कि ये भी कर सकते हैं, पुस्त की विधियों से पशुओं की आकृतियाँ बना सकते हैं, लेकिन जो सिस्टम है भरत मुनि का वो ये नहीं है। तो रथस्थ की गति यदि दिखाना है तो चूर्णपथ जो हम लोगों ने कल भी देखा है चारी के साथ में, तो उस तरह से द्रुत गति से चलता है यूँ करते हुए, चाबुक से हाँकने का करते हुए, और उस रथ गति से चलेगा, और एक ही पात्र यदि है वही रथ को चला भी रहा है तो एक हाथ में उसके धनुष है, एक हाथ में वो चाबुक लेने का करेगा, या सूत अगर है तो वो चाबुक मार रहा है एक हाथ से और एक हाथ से लगाम खींच रहा है, ये होगा। लेकिन इसमें अभिनव को बहुत सारे क्ल्यूज इसमें देते हैं कि कैसे दिखाया जाएगा, तो ऑडियंस अगर समझती है सारी जो कोड लैंग्वेज है तो आपको किसी प्रॉपर्टी की ज़रूरत नहीं है, रथ भी वही बन जाएगा, वही चाबुक और वही लगाम वो सब उसके हाथों की गति से दिखा दिया जाएगा। इफ़ दी ऑडियंसेज आर लेस इमेजिनेटिव
और हो सकता है कि थोड़ा रस्टिक किस्म के लोग हों उनको दिखा रहे हैं। तो अभिनव गुप्त कहते हैं कि और भी तरीके हो सकते हैं, लेकिन सचमुच का असली घोड़ा बैल तो नहीं लाया जाएगा। तो प्रकृति विभागो चित्तेन विचित्राणि तुरग बलिवर्द खरोष्ट्रकानि चित्राणि लिखितानि अस्य सूत्रस्यैव कर्तव्यानि। चित्र पर एक एक छोटे से कैनवस पर तुरग बलिवर्द खर और उष्ट्र, घोड़ा बैल ऊंट और गधा, इनका चित्र बना करके उसको पकड़ करके हाथ में आगे गति करता है। तत् चित्रपटम सूतस्यैव हस्ते वर्जयेत कहीं समर्पयेत, मुझे पाठ मिला था। वो चित्रपट जो छोटा सा कैनवस, वो जो सूत है चैरियटियर है वही हाथ में लेकर के, फिर गति तो उसकी वही रहेगी जो, लेकिन हाथ में उसके वो रथ का चित्र हो सकता है, घोड़े का चित्र हो सकता है, वो एक साइन होगा कि ये घोड़े पर या रथ पर सवार है। सर्वम तत् चित्रम तद रथाकृति कर्तव्यम तत्त्वनु अनुगत पद मात्रमेव। वो चित्र जो है रथ की आकृति उस पर इस तरह से बनाई जा सकती है, और जो रथ की गति है उसकी गति से उसको लेकर के वो चलेगा। ये न रथो याति इति प्रतीयते, जिससे एक इमेजिनेशन खड़ा होता है कि रथ चल रहा है उस पर ये बैठा। ये भी आजकल भी ऐसा करते हैं, कभी कभी कर सकते हैं। तो ये मुझे बताना था, क्योंकि ये कई बार संस्कृत नाटक पढ़ाते हुए पूछते भी हैं कि साहब ये रथस्थ की गति कैसे होगी। और बहुत बढ़िया कमेंट्री है, जिनको ज़्यादा बहुत संस्कृत नाटक में जिज्ञासा हो, एक अभिज्ञान शाकुंतल चर्चा 15th century की कमेंट्री है, वो किसी ऐसे टीकाकार ने लिखी थी जो कि थिएटर से आया हुआ पंडित तो बहुत बड़ा है ही, तो उसने बहुत विस्तार से विचार किया है कि ये जो रथ पर सवार राजा आ गया है इसको कैसे मंच पर दिखाया जाएगा। वो यही कहते हैं कि यहाँ एक्चुअली रथ नहीं बना सकते, पर नहीं बनाया जाता है। वो जो टीकाकार है उसने थिएटर होता हुआ देखा है, वो उसको वैसा बता रहा है। कुड़ियाट्टम हो रहा है उस समय, केरल का टीकाकार है उसका, और नाम उसका अज्ञात है बहरहाल, लेकिन वो छपी हुई है त्रिवेंद्रम से टीका, बहुत अच्छी टीका है, बहुत श्रद्धा व्यक्ति जिसने वो लिखी है शाकुंतल चर्चा। तो और उसका इतनी बढ़िया टीका है, उसका अनुवाद होना चाहिए, हालांकि अनुवाद कठिन होता है बहरहाल। तो ये स्यंदनी गति होती है, विमान पर स्थित है, विमान पर है और देवता चल रहे हैं तो उसकी गति अलग होगी। हम लोगों ने किया था विक्रम वर्षीयम, तो उसमें बहुत अच्छा सीन क्रिएट हो जाता है। तो अद्भुत दृश्य है कि अप्सराएं आकाश में हैं, चल रही हैं, केशी दानव उर्वशी को हर के ले गया है, और ये रथ पर सवार आता है और चिल्लाती हैं कि बचाओ बचाओ। तो वो देखता है कि ऊपर चिल्ला रही हैं और उधर कोई हर के ले जा रहा है, वो भागता है। तो ये जो रंगशीर्ष थोड़ी ऊंचाई पर है और रंगपीठ थोड़ी नीचाई पर है, और जो हमारे साथ थे वो अच्छे थे, उनको कलर के सेंस का अच्छा था, तो डार्क उसमें थोड़ा सा रंग शीर्ष को काले रंग से कवर कर देते हैं, थोड़ा अंधेरा है। तो वो जो ऊंचाई है वो नहीं, वो मतलब आकाश में चलती हुई नज़र आती है, भले ही वो 1.5 feet ऊंचा हो, लेकिन हवा में चलती हुई सी दिखती है, क्योंकि कलर से आपने उस तरह से कंबाइन कर दिया। गति तो ऐसे ही करना पड़ेगी, स्यंदनी गति है, अभिमानस्थ गति है। तो उसमें जो पुरुरवा उसको बचाने के लिए भागता है, फिर उन लोगों से मिलता है, फिर उन किस तरह से उतरती हैं उससे मिलने के लिए, ये सब उसमें आता है। ये सारा थिएटर उस समय था, बहुत पावरफुल थिएटर ये है संस्कृत थिएटर में जो है, और नाट्यशास्त्र उन लोगों के पास है तो उन लोगों के लिए बड़ी ताकत थी, तो कम से कम जो नाटक करने वाले हैं उनके लिए। फिर ये सब क्लाइंबिंग एसेंडिंग डिसेंडिंग इनके लिए किस तरह का पद संचार होगा। हम ये कक्षा विभाग से इसलिए जुड़ता है कि पैलेस से उतर करके बगीचे में आता है, कमिंग डाउन सेकंड स्टोरी और थर्ड, फ्रॉम सेकंड और थर्ड स्टोरी डिसेंडिंग एंड देन कमिंग टू दी प्रमोद वन और गार्डन, तो उसमें कैसी गति होगी, और क्लाइंबिंग में पेड़ पर चढ़ना और आरोह अवतरण वो सब किस तरह से होगा ये है। फिर कहते हैं कि पेड़ पर चढ़ने की गति दिखाई जाएगी, लेकिन एक्चुअल पेड़ नहीं होगा, ये सब संज्ञा मात्र से होगा, ये 1106 में वो कहते हैं। तो संज्ञा मात्रेण कर्तव्यानि एतानि विधि पूर्वकम्,
ये सब सिंबॉलिक ही होंगे, संज्ञा मात्र ये रहेंगे, एक्चुअल में खड़ा भी नहीं किया जाएगा कि हम आकृति खड़ी कर दें, जैसे कि इस समय तो करते हैं, कर सकते हैं, उस समय भी कर सकते थे, लेकिन वांछनीय नहीं था। इट वॉज नॉट डिजायरेबल टू क्रिएट ए ट्री, एक्चुअल ट्री, बाई वुड और बाई पेपर मेशी और बाई एनी थिंग, उस बिना उसके ज़्यादा ठीक से हो सकता है, और चढ़ना उतरना ये सब भी होना चाहिए, ये सब भी अभिनय पद्धति से ही होगा। उसके लिए जो पहले वो कह चुके हैं कि मरण का दृश्य करता है और आयुध छोड़ने का दृश्य करते हैं, तो सचमुच में आयुध नहीं छोड़ते हैं, सचमुच में मर नहीं जाता है, तो उस तरह से सचमुच में पेड़ है और सचमुच में चढ़ रहा है ऐसा नहीं है। जितना इमेजिनेशन है पेड़ पर चढ़ने का, वही ज़्यादा दिखाना उचित होगा। तो कस्मान मृत इति प्रोक्ते किम कर्तव्यम, मेरे ख्याल में फिर मुझे मिलाना पड़ेगा किम मर्तव्यम शायद था, एनीवे क्योंकि ये एक कुछ टाइप हो गया है उससे काव्यमाला एडिशन से पहले कभी, मेरे ख्याल में मर्तव्यम था, मर्तव्यम है, सॉरी सही है, तो मुझे ध्यान है क्योंकि मैंने मर्तव्यम पढ़ा है। तो मरने का सीन करना है तो सचमुच में मर थोड़ी जाता है प्रयोगता, इसलिए अगर टाइमिंग का सीन करना है तो सचमुच में चढ़ नहीं जाएगा, रहेगा रंगमंच पर ही खड़ा हुआ, लेकिन पैरों की हाथों की गति से होगा। तो इस तरह से अंकुश ग्रहणान नागम खलीन ग्रहणान ग्रहणाधयम, हाथी के लिए अंकुश हाथ में लेकर के उसको माथे पर पीटते हैं, हाथी को आगे चलाने के लिए जो महावत है, माहौत अंग्रेजी में भी लिखते हैं। तो ये अभिनवगुप्त उसमें कई उसी तरह से ऑप्शंस बताते हैं कि सचमुच में एक अंकुश हाथ में, क्योंकि अंकुश तो छोटा सा है, हथौड़ी जैसा है, उसको हाथ में लेके ऐसा ऐसा कर सकता है, तो हाथी को चला रहा है ऐसा अभिनय हो जाएगा। और खलीन जो लगाम है रीन्स, उसको हाथ में यूं दिखाता हुआ घोड़े को चलाने का कर लेगा, लेकिन कोई भी प्रॉपर्टी हाथ में नहीं है तब भी हो जाएगा। तो तेन चित्रपटादि वियोगे भी रथ गमनाद्यभिनयनम युक्तम, तो जो मैंने अभी बताया है अभिनव गुप्ता से दैट आई हैव गिवन एन ऑप्शन दैट ए कैनवस स्मॉल कैनवस विद द फोटोग्राफ ऑफ रथा और हॉर्स ही कैन होल्ड, बट विदाउट दैट आल्सो ही कैन डिलीनिएट बाय हिज अभिनय द गोइंग ऑफ चैरियट और सुकर्या तु तत्कर्णम अपि भवत्विति भाव, इट इज इजीली इट कैन बी शोन बाय एन एडेप्ट एक्टर। तो इन दिस वे वैशाख स्थानक एज वी हैव सीन वुड बी अडॉप्टेड इन राइडिंग ए हॉर्स। ओके देन द गति ऑफ सर्पेंट्स बाय पार्शुकांत प्रद, द गतिज ऑफ विटा एंड कंचुका ऑफ एन ओल्ड मैन ऑफ ए फेट मैन, ये बहुत ही विस्तार से है उन्होंने, क्योंकि मदमय गति जो शराब पीकर चल रहा है उसकी गतियाँ कैसे होंगी, वो मत के कई प्रकार हैं, थोड़ी पी है तो अलग तरह से चलेगा, ज़्यादा पी है तो अलग, ज़्यादा हो गई है तो और कैसे गति होगी, उस सबको इन्होंने बताया है। उसके पाद हैं, पद संचार का वर्णन है, लेकिन इसमें कैटेगराइजेशन बहुत बारीकी से उस तरह से किए गए हैं ये, और किस तरह से गली में चल रहा है, वेशवाट में चल रहा है, तो उससे अंतर आएगा। लंगड़े लूले ड्वार्फ लेम एटसेट्रा हाउ दे विल वॉक आर दीज थिंग्स आर हियर, विदूषक की गति बहुत इम्पॉर्टेंट है, और हास्य जो है वो कितने प्रकार का होगा उस तरह से गति उसकी होगी। तो हास्यत्रय समन्विता अंग नेपथ्य सत्व, तीन प्रकार के जो हास्य बनते हैं उनके अनुसार उसकी तीन प्रकार की गति होगी। एक तो विदूषक का वेश बताया है, फिर उसका जैसा वेश है उसके अनुसार उसका जो आंगिक है तदनुसार गति उसकी होगी। तो बगुले की तरह चलता है, उल्लोकित करता हुआ, इधर उधर देखता हुआ, ये एक हो सकता है आंगिक, उससे अंग हास्य होगा। और असंबद्ध भाषण करता हुआ चलता है, निरर्थक अश्लील भाषण करता हुआ चलता है, उससे भी आंगिक के साथ उसकी गति होगी।
और नेपथ्य हास्य होगा जो उस वो दंड काष्ठ लिए रहता है, त्रिवक्र दंड काष्ठ होता है, तीन जगह से मुड़ा हुआ, वो एक उसका उसके हाथ में प्रॉपर्टी रहती है। और जो उसका वेश होगा, जो उसका त्रिखंडक होता है मस्तक पर जिस तरह से चोटी उसकी रहती है, और खलती ही कुब्जा इत्यादि जो उसका सब स्वरूप होता है, उसके अनुसार उसका नेपथ्य हास्य होगा और तदनुसार उसकी गति होगी। तो उसकी प्रकृति वेशभूषा उसको देख करके और विदूषक की गति करनी चाहिए, ये कहते हैं। जो अलग अलग पशु हैं उनकी भी गति इसमें बताई है, ठीक है। नरसिंह अवतार में गति आलिड स्थानक से होगी, और सिंह वृक्ष और वानरों की गति इसमें, और मंकीज एंड लॉयंस हाउ द कैरेक्टर्स परफॉर्मिंग दीज एनिमल्स वुड वॉक, ओके, और द कैरेक्टर्स परफॉर्मिंग दी बर्ड्स, क्योंकि अगर दिखाना है तो जो संस्कृत थिएटर होगा उसके अनुसार अभिनेता ही करेगा। यदि एक तो नॉर्मली दिखाया नहीं जाता है, जो शाकुंतल में हिरण मृग शावक जिसका पीछा कर रहा है वो तो जो स्क्रिप्ट है उसमें तो दृश्य नहीं है, लेकिन जो परफॉर्म करते हैं वो दिखाते हैं उसको ज़्यादा थिएट्रिकल बनाने के लिए और विजुअलाइजेशन के लिए। अगर बहुत अच्छी ऑडियंस है और अभिनेता अच्छे हैं तो उसको दिखाने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि दुष्यंत और सारथी के जो संवाद है उनके साथ जो अभिनय है उसी से अनुमान होगा कि अब कितनी दूर चला गया, अब पास आया, अब आ गया, अब मैं नहीं छोड़ा, फिर दूर हो गया, लेकिन उसमें आनंद तभी रहेगा जबकि सचमुच में नहीं दिख रहा है, क्योंकि इमेजिनेशन पूरा दर्शकों का रहेगा कि कहाँ कहाँ है, वो सब तरफ देखते रह जाएंगे, वो दिखेगा नहीं, एक्चुअली नहीं दिख पाया है, तो उसको प्रदर्शन का तो आनंद तभी है। लेकिन कई तरह से करते हैं लोग, छोटे से बच्चे को हिरण का मास्क पहना के बहुत सुंदर, वो बच्चे बहुत अच्छा करते भी हैं, वो एक विजुअलाइजेशन हो जाता है, तो उससे एक दूसरी तरह की ऑडियंस जो उतनी सरदय और इमेजिनेटिव नहीं है उसके लिए अच्छा रहता है। और भी जो बहुत कल्पनाशील निर्देशक हैं वो तो फिर कई तरह से इंटरप्रेट करते हैं, जो शकुंतला थी उसी को उन्होंने मृगशावक बना दिया पणिक्कर ने, और भी लोगों ने, वो मृग की गति करती है, वो वृक्षी शस्त्र बना लेगी और थोड़ा सा मुंह झुका के उस तरह से चलती है, बिल्कुल मृग भाग रहा है वैसा लगती है, और एकदम से वो शकुंतला बन के खड़ी हो जाती है, दुष्यंत चकित होकर देखता रह जाता, फिर तुरंत सरदा के हिरण मृगशावक बन के भागती है। तो वो जो कालिदास उसमें शकुंतला की खोज, दुष्यंत जो हंटिंग का मोटिव है, वो हंटिंग का मोटिव जो शकुंतला के लिए जो खोज है, तो हंट कर रहा है वो शकुंतला के लिए, उसकी हंटिंग है, इसको सब सिंबलाइज करने के लिए पणिक्कर जैसे जो निर्देशक हैं उन्होंने उस तरह से उसको डिलिनेट किया। लेकिन ये अगर दिखाना है तो पशु पक्षी भी किस तरह से दिखाए जाते हैं, एकदम जितना उसमें से लेंगी उतना। स्थानक ये अश्वक्रांत इत्यादि कल बताई गए हैं, तो स्त्रियों की गति इनके साथ होगी, पहले उस अश्वक्रांत आदि के साथ में स्थानक करेगी, फिर गति होगी, ठीक है। मेरे ख्याल में 12वां हमको जल्दी ख़त्म कर देना चाहिए था, लेकिन ठीक है। और एक तो ये फॉन्ट बदल जाता है इसमें, हाँ, प्रवेश करते समय जो पूर्व रंग के सारे अंग समाप्त हो जाने पर प्रस्तावना के लिए सूत्रधार प्रवेश करता है, उसमें पुष्पांजलि विसर्जन करने के पहले गति करेगा उसका वर्णन है, और विभिन्न भावों में जो गतियाँ होंगी उसमें गति का इन्होंने वर्णन किया है। स्त्रियों के लिए स्थानक और उनके जो विभिन्न भाव हैं प्रेम में, जो उनकी स्थितियां हैं उनमें किस प्रकार से उनका स्थानक होगा और गति होगी उसका वर्णन इन्होंने इसमें किया है। और ये तो स्थानक है, स्त्रियों के स्थानक कल बता दिए गए हैं, उससे आप टैली करके इसको देख सकते हैं। और हमारे ख्याल में सूचीविद अश्वक्रांत स्कृत घोड़ित कलितांबरम स्त्रियों के लिए जितनी गतियां हैं उनमें किस तरह से पेड़ की शाखा का अवलंबन करके खड़ी होंगी, स्तबक या गुच्छे को पकड़ेंगी और कुसुम स्तबक का आदान करेंगी,
स्खलित होकर के घूर्णित होकर के चलना होगा और अंबर खिसकेंगे, इस सब को दिखाना होगा। इस सब का वर्णन इन्होंने किया है और ठीक है। उसके बाद ये सिटिंग अरेंजमेंट्स है, देवताओं नृपतियों के लिए सिंहासन होगा, दी रॉयल सीट, ठीक है। इंद्रादि देवता हो सकते हैं या राजा हो सकते हैं। और वेत्रासन जो बेम्बू का बना होता है, पुरोदशा मत्यानाम भवेद वेत्रासनम, तथा उपरोहितों और अमात्यों के लिए होगा। कुंडासन मुड्ढा जिसको कहते हैं, वो स्टूल जैसा होता है और बांस का या सरकंडे का, सो दैट मुंडासन विल बी फॉर सेनानी एंड युवराज, दी हेयर अपेरेंट एंड दी हेड ऑफ आर्मी, इट विल बी फॉर देम। काष्ठासन दी वुडन स्टूल वुड बी गिवन फॉर दी ब्राह्मिन्स, एंड कुथासन जो नीचे बिछाया जाता है चटाई की तरह, वो दिया जाएगा कुमारों को। तो इस तरह से आसन विधि होगी। स्त्रियों के लिए जो ह्यूमन कैरेक्टर्स हैं उनके लिए भी आसन विधि होगी। तो जो प्रमुख रानी है, पटरानी, उसके लिए तो उसी तरह से सिंहासन होगा। रानी जब आती है तो आधे सिंहासन पर वो बैठती है, राजा ही कहता है कि देवी आएँ और यहाँ बैठें इत्यादि। तो सिंहासन काफ़ी बड़ा होता है, उसके अर्ध भाग में फिर वो देवी या रानी, देवी उसको कहते हैं जो मुख्य पट महिषी है या रानी है। तो वसुमती जो शाकुंतल में है वो देवी ही उसको संबोधित दुष्यंत करते हैं, और अग्निमित्र भी देवी ही कहते हैं जो रानी है उसको। तो उसके लिए ये सिंहासन है पट महिषी के लिए, राज्ञी के लिए। और बाकी जो रानियां उनके लिए मुंडासन है, मुड्ढे का आसन है, मुड़े का है। और पुरोहितों मातियों की पत्नियां कभी आई नहीं है संस्कृत नाटक में, लेकिन आ जाए तो वेत्रासन उसके लिए, हो सकता है किसी नाटक में होगा, क्योंकि इसमें अगर वर्णन है तो कहीं नाटकों में होते होंगे। इस तरह से वेत्रासन आदि दिए जाएंगे। भोगिनियाँ, शिल्पकारिकाएँ, नर्तकियाँ, ये सब राज्यसभा में आती ही थी, इनका वर्णन है अंतपुर का, जहाँ वर्णन है आगे के अध्याय में 26वें में। तो इनके लिए कपड़ा बिछा सकते हैं, चमड़े का आसन बिछा सकते हैं, कुथासन एक कुथा होती है उसका आसन बिछा सकते हैं, या इस तरह से पट्टासन बिछा सकते हैं। और अभिनव गुप्त ने थोड़ी व्याख्या की है किस तरह से ये आसन बनते हैं उसकी, ये 12वां अध्याय है। अब मैं 13वां आरंभ करता हूँ। तो मैं आज प्रयास करता हूँ कि 12वां के साथ 13वां ओके। 13 चैप्टर इज वेरी इंपॉर्टेंट इन द रिस्पेक्ट दैट द कोर कॉन्सेप्ट्स ऑफ धर्मी वृत्ति, धर्मी एंड प्रवृत्ति, सॉरी, दे आर टेकन अप अलोंग विद कक्षा विभाग एंड दे आर वेरी कोरिलेटेड। तो गति तो कक्षा विभाग से रिलेटेड है, गतियां चूंकि जो जोन्स हैं, जोनल जो हमने डिवीजन किया है उसके अनुसार होगी, और अभी दिखाएंगे ही कि एक कक्षा से दूसरी कक्षा में कैसे जाता है। और मान लीजिए कि यहाँ रंगशीर्ष पर हमने रॉयल पैलेस मान लिया है, जो या सिंहासन पर राजा बैठा हुआ है, उससे कैसे आता है उसको वहाँ से दूसरे भाग में जाना है। एक तो वो वेत्रवती से कहता ही है कि मार्गम दर्श है, तो इति तो देवा वह कहती है, तो कैसे चलते हुए आएंगे और कक्षा बदल जाएगी। ये जोनल डिवीज़न कक्षा विभाग कहलाता है, और प्रवृत्ति टेंडेंसीज उसको कह सकते हैं। तो वृत्ति ये बाद में बताएंगे इन द 20th चैप्टर। यहाँ आर्डर थोड़ा बदल गया है, इसीलिए अभिनव गुप्त कहते हैं कि आर्डर हमने उस तरह से मेंटेन नहीं किया है, लेकिन उस देर इज ए आर्डर इन दिस डिसऑर्डर। सो देर आर 11 एलिमेंट्स, रसा भावा अभिनया धर्मी वृत्ति प्रवृत्तय सिद्धि स्वराज तथा दोद्यम गानम रंगश्च संग्रह। सो आफ्टर रस भाव अभिनय देर इज धर्मी, देन वृत्ति, देन प्रवृत्ति। So that order is not maintained here, because for the performance point of view, after Angik, these gatis are to be taken up. So if Angik is there, then we should know for performing that Angik what type of gatis he would adopt. And if gatis are there, we should know
on what kakshas he will be doing these gatis. So if the kakshas are there, then pravritti has to be explained, what type of character he is and what pravritti he is representing. So there are four pravrittis representing the four zones of the Bharatvarsha. Okay, so usko justify Abhinav Gupta baad mein karte hain ki char vrittiyan char pravrittiyon se kaise correlate hoti hain, aur char pravrittiyan hi char hi kyon mani gayi hain. प्रवृत्ति तो इंक्लिनेशंस या टेंडेंसीज हैं, जो सारे जितने भी कैरेक्टराइजेशंस हो सकते हैं, जितने तरह का समाज दिखा सकते हैं. सो द टेंडेंसीज ऑफ द सोसाइटी हाउ दे आर टू बी रिप्रेजेंटेड ऑन द स्टेज. सो क्लासिफिकेशन ऑफ द प्रवृत्तिज इनटू फोर, व्हाई इट इज़ फोर, दिस इज जस्टिफाइड एंड दिस विल बी टेकन अप हियर. एंड धर्मी इज़ ए वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट. धर्मी जो इट इज अ सेंट्रल कॉन्सेप्ट, दैट इज व्हाई इट एंजॉयज द सेंट्रल पोजिशन ऑल्सो. रसा भावाय अभिनया धर्मी, सो आफ्टर रस भाव एंड अभिनय धर्मी कम्स देयर. धर्मी इज इति कर्तव्यता, द होल मॉडस ऑपरेंडाई फॉर थिएटर, वेयर थिएटर फाइंड्स इट्स ओन इडियम, कि ये वृत्तियां और प्रवृत्तियां हमको इस तरह से रेंडर करना है. ओके, एंड कन्वेंशंस आर ऑल्सो डिस्क्राइब, सो दे आर रिलेटेड टू द कॉन्सेप्ट ऑफ धर्मी. The theatrical conventions, as in Kavya there are Kavi Samayas, so in theatre there are Natya Yuktaya, the theatrical conventions. So they are taken up here in the 13th chapter. Okay. तो ये तो पूर्वम मया प्रोक्तास त्रयोवे नाट्य मंडपा तेषां विभागं विज्ञाय तथा कक्षां प्रयोजयेत. I have described the three types of नाट्य मंडपास, विकृष्ट मध्य विकृष्ट चतुरष्ट एंड त्रयस्त्र. So understanding that vibhajan, understanding the distinction between these three and what type of theater he is having, the actor should know his kaksha. He should practice his kaksha. He would apply himself to the different kakshas or walk through those different kakshas. Then he says in second stanza, ye nepathya grah dware maya purvam prakirtite tayor bhandasya vinyaso madhye karya prayog trivi. Here he describes as it happened in the second chapter. Actually it should have been described that there is a nepathya grah, there are two doors in the nepathya grah, and the actor would stage his entry from one of the doors on the rang shirsha, and there is a kal and niyati on the threshold of these doors. So there some Vedika is mentioned, but he doesn't say that the Kutap Vinyas is there in the middle of these two doors. Here he says, to tayo madhye bhandasya vinyasa prayuktribhi kartavya. The bhanda vinyasa should be arranged in between these two doors. So then it is rang shirsha. After nepatikra it is rang shirsha. And in the wall between Nepathigra and Rang Shirsha, there are two doors. And the space between these two doors on the Rang Shirsha, there is a Vedi. On that Vedi, the Kutap, having the Bhanda, the musical instruments, that is seated. So Bhanda Vinyasa would be there. Okay. Then, here he describes it because for Kaksha Vibhag, he would know that where my kaksha would be where. So in the space between these two doors, the kutap is here. So avoiding that space where the kutap is sitting on that vedi, I would make my zones and I would change my zones by walking around that. This you should know. So therefore this bhanda vinyasa should be understood and then zonal division should be understood. Abhinav Gupta says, tena bhandyan yat paritta akrantam, the space which has been occupied by that bhanda or kutap, by the people who would be singing and playing music, the kutap people, leaving aside that, tad vivarje sheshe rangapit deshe nishkramana pravesh gatyadi upyogi sthana vibhago nirdeshya. On the remaining part of the stage, nishkramana pravesh gati adi upyogi, the space to be used for exit and entry and walking, that sthana vibhag should be known and should be the actor should be
allowed to know that, or the Sutradhara should let them know that these are the spaces on which you would be making your kakshas. You would be applying these spaces for kaksha vibhaga. And through that kaksha vibhaga, some sentences I have omitted, what we would show. Grahadini prathvi swarga patala veda punarudharatani sarva sangrahaya trilokyam ityuktepi smaranartham varnano desha. The houses, prathvi swarga patala, with these Vedas, with these divisions which have been earlier described, that you can show all these things. You can show Triloki. So Trilokyasyasi Sarvasya Natyam Bhavanu Kirtanam, as it is said in the first chapter. So you can show Triloki on the stage, and three worlds you can show, you can delineate. So all that is hinted upon here. So in Kaksha Vibhaga we can show the actor's movement in Triloki. That is the idea. That even from Swarga he descends on this Earth. So there will be a Kaksha for Swarga and there will be a Kaksha for Earth, for the Prathvi, as it is in the 7th act of Shakuntala, that Dushyant is entering and he is in the zone which is heaven, and they are descending. Aho udara ramaniya prathvi, he says, seeing this earth from the vimanast, by doing vimanastha gati and from above, he says, what grant is the scene of the earth. Udara ramaniya, kitni dharti lag rahi hai. So Kalidas had this imagination. He often describes how the earth would look from far above. Nunam yasyat yamara mithuna prekshaniyam madhye shama stana vibhuva shesha. Wonderful imagination. Oh, kaisa lagega, kaise unko pata hai. Jo hum plane mein baith kar dekhte hain, to ped jo hai wo diasalai ki seekh ki, mejbak ki seekh ki tarah dikhai dete hain. Pahad kaise dikhai dega utni uchai se. To ye wahan se dekhte hue Dushyant kehta hai, बहुत नीचे धरती को वो यूं करके बहुत नीचे देखता है, कितनी नीचे धरती का गोला दिख रहा है. बट देर इज ए जोन ऑन द रंग शीर्षा एंड ही इज परफॉर्मिंग दैट, ही इज ऑन द रथ एंड ही इज सीइंग द अर्थ. ओके, देन एंड हाउ ही इज शोइंग दैट मूवमेंट टू अदर कक्षा फ्रॉम वन कक्षा, तो रंग पीठ परिक्रमात बाई मेकिंग सर्कमंबुलेशन. The change of kaksha is shown. So he will make a round and then come forward. That perhaps ye madam dikhayenge, to main isko kuch chhod deta hu. Is kaksha vibhag se nagar, houses, cities, nagar means cities, grahani houses, udyana, gardens. Aram is also a big garden, I think, and sahit rivers, ashram, atvi, forest, Prathvi, the different lands and seas, and Trilokyam Sacharacharam. और कुछ कहना ही नहीं चाहिए था. अभिनव गुप्त ने पहले भी कहा कि त्रैलोक्य ही कह देना चाहिए, लेकिन स्मरणार्थ कहा है कि उसके साथ ये सब आप दिखा सकते हैं. सचराचर त्रिलोकी आप दिखा सकते हैं. ये जो है जैसे that गेटे और गोईथे, जो भी प्रोनाउंसिएशन करते हो, गाइटे, अब पता नहीं क्या. तो हम तो जर्मनी में थे, तो हमको जो ले जाती थी हम गेटे कहते थे, फिर वो कुछ कैसे कहती थी, गुईटे कहिए, हमसे तो नहीं उस तरह से बनता था. बहरहाल उसको शाकुंतल मिल गया था और ही वॉज ए वेल नोन पोएट. उसके बाद उसने फाउस्त लिखा, और उसे फास्तस लिखा, नहीं फाउस्त, फाउस्त है. उसका मैंने थोड़ा सा अंग्रेजी अनुवाद पढ़ा था, बहुत बड़ा नाटक है. पढ़ते पढ़ते बहुत ऊब गए, इतना बड़ा है कैसे, और कैसे तो परफॉर्म होगा वो. लेकिन उसकी प्रस्तावना में जो मैंने समझा, उसको बताते हैं कि वो उसको कालिदास का बहुत गहरा असर उस पर आ चुका था उस समय, जब वो ही वॉज इनेमर्ड बाई द पोएट्री ऑफ कालिदास. थोड़ा सा हालांकि पर्शियन पोएट्री से ज़्यादा प्रभावित था गेटे, जैसा बताते हैं. हाफिज उसका बहुत प्रिय कवि इस तरह से. तो
उसकी प्रस्तावना में सूत्रधार इस तरह का कुछ कहता है स्टेज मैनेजर की the whole cosmos has descended, it seems that the whole cosmos has descended on the stage. तो ऐसा माना जाता है कि उस गेटे की फाउस्ट की प्रस्तावना में इस तरह का सेंटेंस नहीं आता अगर उन्होंने अष्टमूर्ति और वो सब ना पढ़ा. उसमें कॉस्मोस है जो जो हमने अभी शाकुंतल की नांदी देखी, उसमें धरती सूर्य चंद्रमा आकाश पृथ्वी सब कुछ अष्टमूर्ति शिव का विग्रह जो है. तो ये और जो नांदी होगी तो नांदी के साथ यदि अभिनय होगा तो ये पूरा कॉस्मोस वो दिखाएगा स्टेज पर. और वैसे भी इन संस्कृत थिएटर व्हेन वी डू संस्कृत थिएटर वी अस्यूम दैट दी ऑल दी गॉड्स आर देयर. सागर भी है, आकाश भी है, पंचमहाभूत भी है, एवरीथिंग इज हियर. सो यू कैन ऑल्सो शो ऑल दीज थिंग्स एंड देयर प्रेजेंस. सो द प्रेजेंस ऑफ द कॉस्मिक एलिमेंट्स ऑल्सो एंड त्रिलोकी ऑल्सो यू कैन शो ऑल दीज थिंग्स एंड थ्रू कक्षा विभागा मूवमेंट्स थ्रू देम यू विल शो. ओके देन गोइंग टू नियर बाई डिस्टेंसेज यू कैन शो थ्रू कक्षा विभागा वॉकिंग फ्रॉम पैलेस टू नियर बाई गार्डन. पैलेस से प्रमोद वन में जाता है लेकिन दुष्यंत जो है वो पैलेस से निकल करके कण्व के वन में उसी अंक में पहुंच जाएगा ऐसा नहीं करेंगे. कक्षा विभाग से उतना नहीं करेंगे कि हस्तिनापुर से ही चल के पहुंच गया मालिनी तीर पर, क्योंकि वो तो शायद 500-600 किलोमीटर दूर होगा. वो हिमालयन के एरिया में है, ये यहाँ दिल्ली में है, हस्तिनापुर में है. तो देन द सीन शुड बी टेकन अप इन अनदर एक्ट. अंकज छेद The secession of one act should be done there. That act would stop there. So, and if the scene opens on a distinct location, the next scene, then the act should be changed. Okay. The gachchad yadi vikrashtastu deshakala vashanara. Because of the requirements of time and space, if a character goes to a distinct land, then ankat cheda should be done, the act should be changed. So in another act they would do it. So the next act would open with the another scene. So this is normally done, only Bhavuti violates it, and we will come to that. Anna pramanam kartvatu karya labham vinirdishe tatha alabhe tu karyasya ankat chedo vidhiyate. With the anna pramana, the extent of a day, karya labha should be indicated in an act. That means the business of one day should be done in an act. Ek divas ka karya ek ank mein dikhaya jaye. Normally aisa hi hota hai. Jaise Malika in the first act of Malika Agni Mitram, hardly 1-2 hours or 3 hours in that all that happens. Okay. And in the first act of Uttaramcharitam also, the whole business might be taking 2 or 3 hours at the most. There is a Chitravithi, so they are seeing Chitravithi. और पूरा ही पूरी रामायण है तो एक एक चित्र को देखेंगे. कि आप भले ही आप थिएटर में उसको 5 मिनट में दिखाएं लेकिन आप कल्पना करेंगे कि 50-60-70-80 चित्र हैं. सो द टाइम टेकन फॉर व्यूइंग ईच माइट हैव बीन 1 आवर एट द मोस्ट 2 आवर्स इफ दे आर स्टॉपिंग एंड डिस्क्राइबिंग ये शूर्पणखा वृत्तांत है, ये यहाँ सीता को हर के ले गया है, देखते हैं सीता रोने लगती हैं, ऑल दीज थिंग्स. इट वुड हैव टेकन 2 आवर्स मे बी. देन दैट मैसेंजर कम्स एंड ही इन्फॉर्म्स दैट लोका एवं कथयंती, देन सीता इज एस्ली. So all this whole business would not have taken half a day at the most. So in this way, within an act, at the most, one day's business should be shown. ठीक है, गुड़ियाटम में तो उसी अंक को वो 3 महीना दिखाएंगे. ठीक है, जो 3 घंटे में चल रहा है अंक हुआ है, एक तो वो अंक तो खैर बाद में होगा, उसकी प्रस्तावना वो 10-12 दिन 1 हफ्ता या 1 महीना करेंगे उसमें. ठीक है, बहुत आराम से चलता है. दैट इज व्हाई कालप प्रदर्श भरत मुनि सेज दैट द एक्टर्स वुड स्ट्रेच टाइम. सो व्हाट द इंसिडेंट्स दैट वुड हैव हैपेंड विद इन एन आवर दे वुड शो देम फॉर 1 ईयर. 1 घंटे का नाटक है पूरा,
जो कुछ होता है, घंटे मान लीजिए होता है, लेकिन वो रोज रोज उसको करते हैं थोड़ा थोड़ा, और वो पूरा एक साल में पूरा हो सकता है कि वो ऐसा वो दैट दे कैन डू, दे कैन गो टू दैट एक्सटेंट. इफ द ऑडियंस हैज दैट पेशेंट एंड द परफॉर्मर्स हैव दैट कैपेसिटी, दे वुड डू दैट. नाउ इट इज नॉट पॉसिबल दैट काइंड ऑफ थिएटर. इट वॉज पॉसिबल दोज डेज वेन पीपुल हैड टाइम एंड हैड दैट काइंड ऑफ थिएटर वॉज ए पॉसिबिलिटी देन. ठीक है, बट देर इज ए काइंड ऑफ कॉन्सेप्शन ऑफ यूनिटी ऑफ टाइम एंड स्पेस हियर. यूनिटी ऑफ टाइम स्पेस द वे इट इज व्यूड इन अरिस्टोटेलियन थिएटर, इन ग्रीक थिएटर, इट इज नॉट हियर इन संस्कृत थिएटर. बट there is some concept of unity of time and space, that within one act this unity should be maintained. Unity of time, space and action. Okay, these three unities are there in one act. In the whole play this is not maintained. Like Greek tragedy it is not maintained. Unlike Greek tragedy it is not maintained. Okay, so chano murto yamova divso api haya. So कह ही रहे हैं वेरी सिग्निफिकेंटली विद इन एन एक्ट यू कैन शो वन मोमेंट. ठीक है, ओनली वन मोमेंट ए ड्रामेटिस्ट कैन डिस्क्राइब इन द होल वन एक्ट. देयर इज पोएट्री, देयर आर डायलॉग्स, बट द इंसिडेंट वुड हैव टेकन ओनली वन और टू मिनट्स और फाइव मिनट्स. वन मुहूर्त आल्सो कैन बी शोन विद इन एन एक्ट. वन प्रहर याम आई थिंक थ्री यामास मेक 12 आवर्स. ओके, and hope full day, all this can be shown. So within an act this much you can show. Bijasya artha vashat, the seed which is sown. So bij we will take when we take up the structure of drama in 18th and 19th chapters. Ankachchede tu nivrattam masam va varshameva. After ankachcheda, a lapse of 1 month or at the most 1 year may be shown. Through Praveshak or Vishkambhak, they would inform that 1 month has passed after this. Okay, otherwise it is 1 day, 2 day, as it happens in Swapnavasodattam, that the gap between the second, third, and fourth act, it is almost 1 or 2 day. In second act, the marriage is just going to happen. The third act opens, the marriage is happening, marriage of Padmavati. So hardly 1 day's gap may be there. The fourth act happens immediately after marriage, the next day after marriage, or second or third day after marriage. So there's not much gap, 1 day, 2 day or 3 days in the second, third or fourth acts in Swapnavasodattam. That is a very ideal play that way. Only there is a little bit gap between the fourth and fifth, the final act, because the war has happened, Udayana has won, so maybe 2-3 months have passed. Then they return to Kaushambi, Rajdhani. And Vasudatta again comes back. So the whole play doesn't, its span of time doesn't take more than a couple of months, the whole Swapna Vasudatta, as I assume. But in Uttaram Charitam, Bhavuti is very daring. And after 12 years, the second act opens. He is very experimental. And he is writing for a different kind of theatre. It is Ramlila theatre and temple theatre. So there it can happen. Only just the infar. Ram bude ho gaye, sab kuch badal gaya. Kya descriptions hain, kaisi duniya. Pura ayatra srota, pulina magna tatra saritam. Sare samvadon se duniya kaise badal gayi, usme aata hai. Pehle jahan jharne the, wahan retile tat ho gaye. Viparyasam yato ghan viral bhavak shitiruham. Jahan ghane ped the, wahan पेड़ नहीं है. जहाँ पेरन लैंड था वहाँ घने जंगल खड़े हुए हैं. निवे बहु दृष्टम कालात तदिदमिति शैलानाम तदिदमिति बुद्धिम दृढ़यति. पहाड़ केवल बच्चे हैं, ये सब दिखाए कुछ भी नहीं है वहाँ स्टेज पर तो. बट द माउंटेन्स द ट्रीज ये सब राम दिखाएंगे. सो द लैप्स ऑफ टाइम, हाउ मच टाइम हैज इलैप्स्ड. The 12 years have passed. Yes. Everything has changed. I am not that Rama. Sita is no more here. And such pathetic descriptions. So there you don't feel that 12 lapse of 12 years. That makes the play more powerful.
उसको जरूरत ही नहीं है कि 12 साल कैसे बीते, उसको उसको कोई भगवती को बताने की मतलब तत्काल वहाँ बताने की जरूरत ही नहीं है. दैट द ऑडियंस वुड अंडरस्टैंड व्हाट इज हैपेंड इन द लैप्स ऑफ दिस 12 ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ दिस 12 ईयर्स, सो दैट भगवती कैन डू इट, अदर्स शुड नॉट डू इट. दैट इज व्हाट द आइडिया इज. ऑर्डिनरीली देर शुड बी दिस काइंड ऑफ यूनिटी एटलीस्ट. A very powerful, sensitive type of a playwright, he would make an experiment like वो 50 साल बाद दूसरा एक्ट शुरू करे, 100 साल बाद करे, वो उसको ब्रिज कैसे करना है वो जानता है. अदरवाइज नॉर्मली 1 day's gap, 2 day's gap, मास वर्ष 1 year's gap, नॉट मोर देन दैट शुड बी बिटवीन 2 acts. नाउ वी कम टू प्रवृत्तिज. इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट दिस होल ट्रीटमेंट ऑफ प्रवृत्तिज इन नाट्यशास्त्र. सो दीज आर दी कोर कॉन्सेप्ट्स. कक्षा विभाग ऑल्सो एंड देन कक्षा विभाग फॉर द परफॉर्मर्स एटलीस्ट, नॉट फॉर द प्ले राइट्स और दोज हु स्टडी संस्कृत प्लेज दैट वे, बट प्रवृत्ति इज द कोर कॉन्सेप्ट. सो चतुर्विधा प्रवृत्तिश्च प्रोक्ता नाट्य प्रयोगता आवंती दाक्षिणात्य च पांचाली चोट मागति. ओके, 4 types of pravrittis are there in the performance of a play. Avanti, Dakshinatya, Panchali. It is Udra Maghadi. Udra is the word. Udra is the region where Odisha is. Nowadays Odisha is there. And Magadhi is Bihar. So it is called Udra Maghadi because of that. Panchal Desh. Kahan par? Mere khayal Punjab ke aas pas ka ilaka hai. कुरु पांचाल. यस यस, पांचाल मध्यमा भी इसका नाम मिलता है. और आवंती इज द सेंट्रल पार्ट, सेंट्रल इंडिया. दक्षिणात्य इज द सदर्न इंडिया. पांचाली इज नॉर्दर्न इंडिया. एंड उड्रमागधी इज ईस्टर्न. ओके, एंड इन आवंती द वेस्टर्न पार्ट इज ऑल्सो, आवंती एंड पांचाली दे टेक सम केयर ऑफ ए पार्ट ऑफ द वेस्टर्न इंडिया ऑल्सो, मोस्टली पांचाली. So it will be northwest, okay. And Udramagdhi would be northeast also. Okay, so the whole peninsula is divided into 4 regions, and as per these 4 regions, 4 pravrittis are mentioned. And Abhinagupta says why pravrittis are described. Yadyapi dharma purvam uddishta rasah bhava abhinaya dharmi. So dharmi should be described now after having described rasas, bhavas and abhinayas, because in abhinayas sattvik and angik have been described, almost they are over, although aharya would be taken up in 21st, but a substantial part of abhinaya has been covered. So now dharmi should be explained, but dharmi is will be taken up later on. Pravritti is being taken up here. So why this violation of order? गुप्ता से यत्र वात्रा वार्ता प्रवर्तेत, दिस वर्ड्स हैव ऑकर्ड अर्लियर. तो इन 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 व्हाट जोन, व्हाट टाइप ऑफ वार्ता इज गोइंग ऑन, व्हाट टाइप ऑफ बिहेवियर इज गोइंग ऑन, ऑन द बेसिस ऑफ दैट जोनल डिवीजन शुड बी डिटरमिंड एंड प्रैक्टिस ऑन द जोनल डिवीजन शुड प्रोसीड. सो द वार्ता, द वर्ड वार्ता हैज ऑकर्ड देयर. सो इन डिफरेंट जोन्स which are there on the stage, different types of behaviors or tendencies are delineated, therefore those behaviors and tendencies should now be taken up. So therefore with the violation of that order, before dharmi pravritti is being taken. This is what Abhinagupta here says. So then kaksha vibhag kalpit desh bheda vidhana prasangena, because kaksha vibhag implies the desh vibhag, and देश विभाग इज को रिलेटेड टू प्रवृत्ति, बिकॉज प्रवृत्ति इम्प्लाइज डिविजन्स ऑफ द पेनिनसुला इन टू 4 जोन्स. सो दिस जोनल डिविजन इज कनेक्टेड टू जोनल डिविजन ऑफ द कंट्री, देयरफॉर आफ्टर डिस्क्राइबिंग द जोनल डिविजन, दिस डिविजन ऑफ प्रवृत्ति इज बींग टेकन अप. तो तेन प्रसंगेन देश विभाग प्रतिपन्ना प्रवृत्तयः आक्षिप्ताः. So that implies the desh vibhaga pratipanna pravritti, the tendencies which are practiced in different zones of the country, of the country, in different regions of the country.
and that it is also related to the different gatis of the patras. So as per these pravrittis also the gatis will be determined. The character represents the avanti pravritti or dakshinatya or panchali. On the basis of that also his gati will be determined. So after kaksha vibhaga and gati, therefore it becomes necessary to take up pravritti. This is justification only. Then the question is why this concept is named as pravritti. Pravritti translated by me as tendencies. प्रवृत्ति इसको क्यों कहा है? कहते हैं उच्चते ना पृथिव्याम नाना देश वेश भाषाचार वार्ता प्रख्यापयति इति वृत्ति. ऑन दिस अर्थ पृथिव्याम नाना देश वेश भाषाचार वार्ता दी प्रैक्टिसेस रिलेटेड टू डिफरेंट रीजन्स ड्रेसेस एंड लैंग्वेजेस एंड बिहेवियर्स एज वी फाइंड इन डिफरेंट रीजन्स and the category which delineates these which shows these is vritti. So we should call it vritti, but pravritti means nivedan, exhibiting it. So an exhibition of vritti is pravritti. So it is actually an expression of vritti. Vrittis are inside. Okay, so vrittis are there within the character, and when he lets them manifest, when he delineates them, they become pravritti. So the concept of pravritti is correlated to vritti, and vritti is actually chitta vritti, which manifests on the stage. This is the idea. Abhinav Gupta also explains it the same. So he says, "Yatha prithivyam bahu desha santi katham asam chaturvidattvam uppannam." On this earth there are so many countries. Okay, there is Jambudvip. In Jambudvip also many countries are there. There are 7 dvipas. So why this Dakshinatya, Avanti, Panchali and Ottramadhi? And they are related to Bharatvarsh only. The other countries are not covered. So this question comes. So on this earth there are so many countries. So how comes that only 4 types of pravrittis are accepted? And samana lakshanascha asam prayoga uchyate. On the basis of this, their division into 4, the performance is being described by you, that these 4 pravrittis will be taken up into the performance. So how comes that you are doing, assuming that there would be fourfold division? So this question, this is the Purupaksha. He replies, Satyametvat, it is right that so many countries are there in this world, and all of them are to be represented. So there should be as many pravrittis as the population. Okay, agar ek arab ki population hai to ek arab pravritti honi chahiye. To ye to sahi hai. It is true that the pravritti should be innumerable that way. But then he says that in theater, we have to assume the correlation between vrittis and pravrittis. Kintu nana desh vesh bhasha charo loka iti krutva lokanumatena vritti samshitasya natyasya vritti nam maya chaturvidhattvam abhihitam. We accept that the people in this loka have numerous practices, numerous acharas and numerous languages. It's a multilingual scenario, and so many people having different types of religions, so many achar, vichar, vyavahar, their behaviors are different, so it should be anantya. But what we do in theater is that with the anumati of the loka, that it would be acceptable in loka. We assume that these 4 vrittis would be acceptable because they correlate to the 4 vrittis, and vrittis can be 4 only because there are 4 modes of expression of channelizing the abhinaya. Okay, either there is a speech, there is body in delicate movement, body in robust movement, and there is mind in concentration. So speech, body and mind, through these channels
only four pruttis would can be correlated. So therefore, if the pruttis are four, pruttis would also be four to maintain a sequence. So we have done this because of that. This is the obvious reply. The vritti samshitaishya prayogai abhihitaha desha. The prayoga rests on the vrittis, and we think that because these vrittis form the base, so pravritti should also be based on that. And if the vrittis are four, pravritti should be also four, and the zonal division of the whole country should also be into four. Therefore, four pravrittis. Avanti, Panchali, Gaudramardi, etc. So therefore, pravritti chatushtayam abhinirvritam prayoga upapadita. Therefore, we are describing the performance which would be done by these pravrittis. Abhinav Gupta, anything? No. अच्छा हमको ब्रेक करना था ब्रेक करना था सर डिस्कशन नहीं करना था ओ मुझे लगा कि 11:30 तक करना है तो हम इसके बाद अभी तो हम 1 बजे इसके बाद हम 11:32 उसमें इसको करेंगे ठीक है हम यहीं पर कर लेते हैं ओके सॉरी क्योंकि ये बदल गया तो मुझे ख्याल भी नहीं रहा कि तो And in the discussion, I would like that the participants first ask their questions and then the expert may respond. Because if Shastriji raises some complicated problem and I am taken by it, then half an hour is short for that. Then the participant, perhaps they may not be getting the opportunity to question. I have two, three more problems in that. I will discuss with you. We are having a marathon session in the evening.